अभी हाल ही में पूरे भारतवर्ष में एक हिंदी मूवी का टाइटल और पोस्टर प्रदर्शित हुआ है जिसमें हम दो हमारे बारा इस फिल्म को बनाया गया है वास्तविकता इस फिल्म को बनाने के पीछे सिर्फ एक ही यानी अल्पसंख्यक समाज जो भी खास करके मुस्लिम समाज को टारगेट किया गया है हमारे पवित्र कुरान की आलोचना की गई है हमारी महिलाओं का के साथ उनकी आलोचना की, की है उनकी प्रतिमा खराब करने की कोशिश की गई है और यह फिल्म अभी रिलीज नहीं हुई इसलिए जो पिक्चर रिलीज होने के लिए केंद्रीय फिल्म का जो का जो सेंसर बोर्ड चलचित्र अधिनियम बावन की धारा बारह राज्य को यह अधिकार दिया गया है कि अगर राज्य के कोई जनता कोई जनता उस पर ऑब्जेक्शन लेती है तो सरकार को वह हक है कि वो उसको रोका जाए इसलिए महाराष्ट्र सरकार के मुख्यमंत्री को आज माननीय जिलाधिकारी के मार्फत ये निवेदन दिया है कि इस फिल्म को तुरंत रोका जाए वरना आगे जब कायदा लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन अगर पैदा होगी और कुछ यहाँ पे तोड़ फोड़ झगड़ा फिसाद जलन होगी तो उसके लिए जिम्मेदार महाराष्ट्र शासन रहेंगे इसलिए हमने अनुरोध किया है महाराष्ट्र शासन को कि वो इस फिल्म को महाराष्ट्र में रिलीज ना होने दे ये चूंकि ये महाराष्ट्र राज्य का एक अधिकार है एक उनका राइट है इसलिए आज हमने यहाँ पे आके ये निवेदन भारत महाराष्ट्र सरकार को यहाँ पे अग्रसित किया है धन्यवाद फारूक शेख जलगांव राजकीय पक्षातर्फे मान्य मुख्यमंत्र्यांना माननीय जिल्हाधिकारी एक अर्ज देण्यात आलेला आहे मागच्या काही दिवसात सोशल मीडियावर एक पिक्चर हम दो हमारे बारा याचा रिलीज झालेला आहे हा अल्पसंख्याक विशेष करून मुस्लिम समाजाच्या विरोधात व मुस्लिम धर्मियांना दुखावणारा असे या ट्रेलर मध्ये दृश्य आहे म्हणून आम्ही आज मुख्यमंत्र्यांना केंद्रीय फिल्म अधिनियम एकोणाशे बावन्न चे कलम बारा नुसार त्यांना विनंती करतो की या पिक्चरला महाराष्ट्रात रिलीज होऊ देऊ नका कारण की या पिक्चरद्वारे दोन समाजात थेट निर्माण होईल मुस्लिम समाजात असंतोष निर्माण होईल व काही लॉ एड ऑर्डरचा प्रश्न निर्माण झाल्यास संपूर्ण जबाबदारी ही पिक्चरचे निर्देशक निर्देशक आणि राज्य सरकारची राहील यासाठी आज आम्ही मान्य जिल्हाधिकारी यांना निवेदन दिलेलं आहे The new